मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ अलहदुल्ल रबीआलमीन वसला तो वसलाम अला रसुल करीम क़ुरान व सुन्नत के बारे में गुफ्तु करने का जो सिलसिला हमने शुरू किया है ये उसी की एक कड़ी है और जैसा मैंने अर्ज़ किया कि अभी हम इब्तदाई मरहल में हैं अभी हम ये समझ लीजिए कि बच्चों की तरह अभी चलना सीख रहे हैं इस में इस मंजिल पर ना अल्लाह हमें और आपको को अता फ़रमाए कि जो अज़म लेकर हम उठें उसे पूरा कर सकें इंसानों ने या इंसानियत ने इस ज़मीन पर रहते हुए जब भी कहीं भलाई और ख़ैर और सकून का सांस लिया है जब कभी उन्हें अमन मैसर आया है जब कभी उन्होंने इंसानों की तरह ज़िंदगी बसर करनी शुरू की या की है तो वो सिर्फ दो ही ज़रिए थे उनके लिए और उसी वक्त मुमकिन हुआ वो एक अल्लाह की किताब और दूसरे वो लोग जो इंसान थे और अल्लाह ने उन्हें अपनी नबूवत और रसूल रसालत के लिए चुना उनकी शख्सियतें थी, शख्सियतें थीं जिनके ज़रिए इंसानियत ने सकून का सांस लिया आज भी मैं और आप मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का हर छः आदमियों में से एक आदमी मुसलमान है आज भी हम मुसलमानों को इस पुरफतन दौर में देखिए मुसलमानों की क्या हालत है किस तरह हम बे का बेसकूनी का तकलीफ़ का तशरी करने की ज़रूरत नहीं है जिस तरह हम शिकार हैं उसका एक ही इलाज है और वो इलाज ये है कि हमारी हमारी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक बसर हो जाए आज भी अल्लाह का कलाम जो क़ुरान की सूरत में हमारे पास महफूज है और उस नबूवत जो मोहम्मद अलैहिस्सलाम की सीरत के ज़रिए हमारे पास मौजूद है इस पर अमल करके ही हमारी ज़िंदगी सुकून की ज़िंदगी बसर हो सकती है अगर हम चाहते हैं कि कुरान का फहम हासिल करें तो उसका एक ही ज़रिया है कि क़ुरान जिसने जिस पर नाजिल फ़रमाया था उस ही ने उस नबी अलाम को उसकी तशरी और तफसीर का ज़रिया बनाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी क़ुरान की अमली तफसीर थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ना होते और कुरान ही अगर हमारे पास आया होता तो हम उसको समझ नहीं सकते थे किस तरह आज अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते उसको ना मगर ये अल्लाह का करम है कि कुरान भेजने के साथ साथ उसने उसकी तशरी के लिए अपने नबी भी भेजे और आखिरी नबी मोहम्मद मोहम्मद अलसलात सलाम को भेजा जिसने कुरान की वही तशरी अमल करके बताई जो अल्लाह ने आपको सिखाई थी आज भी मेरे और आपके पास वही तरीक़ा है कि हम मोहम्मद सलाम के ज़रिए कुरान को समझने की कोशिश करें कुरान को दूसरे समझने का कोई दूसरा ज़रिया नहीं है मेरे भाई और अजीज़ सिर्फ एक जरिया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व्म की ज़िंदगी कुरान से समझे और कुरान को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वम की ज़िंदगी के ज़रिए समझे यहाँ इस बात को थोड़ी देर रोक कर मैं एक और बात की तरफ इशारा करूँ कि इस ज़मीन पर न जाने कैसे कैसे इंसान गुज़रे हैं जिन्होंने अपने वक्त में लोगों को मुतासर किया चाहे वो बहुत ही थोड़े लोग हों वो उस वक़्त अपने दौर के बहुत समझदार लोग कहलाए उसमें अफलातून अरस्तू सकरात बकरफ्यूश क्या क्या मकालात इन्होंने पेश किए अखलाखलाकियात के क्या क्या दर्स इन्होंने दिए लोगों का एक तबका उनसे मुतासर हुआ मगर इन सब लोगों के पास गुत्थी का एक सिरा तो मौजूद था और उसी के ज़रिए उन्होंने समझने की कोशिश की और चूंकि वो इंसान थे वो ज़ाहिर को देखकर बता सकते थे उन्हें जाहिर ही नज़र आ रहा था उनके पास दूसरा सिरा जो वही और रिसालत का सिरा होता है वो उनके पास नहीं था जो इखलाकियात के दर्स उन्होंने दिए वो उसी वक़्त तक महदूद रहे और वो भी सारी सोसाइटी पर कंट्रोल हासिल नहीं कर सके आज भी दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में उनकी अखलाकियात एथिक्स सिखाई जाती हैं उनमें शोबे हैं उनकी इलाकियात के मगर ये सुनकर आपको ताजुब नहीं बल्कि हंसी आएगी ालिबा कि जो लेक्चरर जो लेक्चरार और जो प्रोफेसर उनकी इखलाकियात उनकी एथिक्स सिखाते हैं उनकी अपनी ज़िंदगी में भी उनखलाकत का कोई असर नहीं होता ये एज़ाज़ अल्लाह अकबर अल्लाह के आखिरी रसूल मोहम्मद अल्लात वसलाम को हासिल है कि आपने इंसानों को किस तरह बदल दिया अंदाजा लगाइए इंसानों उस वक़्त मौजूद इंसानों का वो ग्रोह जिनकी दरिंदगी से वैशी जानवर तक भी पना मांगते थे यानी इस कदर नीचे गिर चुके थे वो कि कोई जानवर कभी आपने नहीं देखा होगा या तारीख के किसी भी मोड़ पर जो अपने बच्चों को जो है वो जिंदा दफन कर देता हो कोई जानदार ना हर जानदार देखिए आप गाय और भैंस तक भी अपने छोटे से बच्चे को अपने पैरों से बचाने के लिए भी अपने पैरों पर उठा लेती है मगर वो इंसानों का ग्रो इतना शकीब था कि अपनी बच्ची को जिंदा कर देता। उन इंसानों को आप अलैहि वसल्लम ने ऐसा संवारा ऐसा संवारा कि के आसमान की आँख ने उनसे बेहतर इंसान फिर कभी नहीं देखे अल्लाह के रसूल आखिरी रसूल मोहम्मद सलाम ने उनकी ज़िंदगी को इस तरह तब्दील किया कि उनका अंदर और बाहर एक हो गया उनका ज़ाहिर और बातन एक हो गया बहुत मुश्किल है मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों मेरी बहनों बहुत मुश्किल है ये किसी इंसान का अंदर और बाहर एक जैसा हो जाए ना बाहिर तो आज की दुनिया में बहुत खूबसूरत खूबसूरत बाहर है बहुत खूबसूरत खूबसूरत ज़ाहिर है जो इतने खूबसूरत हैं कि जाहिर में उनके वजूद से महक उठती है मगर उनका बातिन इस कदर गलीज है कि उस गलाजत का उस गलाजत का तफ़ुन उनके चेहरों और उनकी गुफ्तगु से आया होता है मेरा और आपका मुल्क उसकी वाजा वाज मिसाल कि कैसे कैसे लोग कैसी कैसी बातें करते हैं जाहिर कितना खूबसूरत है ऐसे ही लोगों के लिए ख्वाजा फरीद ने फरमाया था कि वफा क्या करे सन एह हुसन वाले रूघे मुँह दे मिठड़े अंदर दहन काले ये वो लोग हैं जिनका अंदर जो है जिनका बातिन जो है वो गलाजत से भरा हुआ है सयाह है मगर अल्लाह के रसूल असलातम ने जो लोग तैयार किए इतने सच्चे और मुखलिस लोग थे कि उनका ज़ाहिर और बात अनेक हो क्या कितने सच्चे लोग थे एक वाक़ा बयान करके यहाँ हम अपनी बात ख़त्म करते हैं इन बातें जारी रहेंगी इतना सच्चा इंसान नामुमकिन है अल्लाह के रसूल सलाम तशरीफ़ फरमा है हजरत उमर भी हैं ालिबा और भी लोग होंगे मगर मुखातिबालिबा हज़रतमर रजील्ला तुम है अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि ए उमर कोई शख्स भी मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो मुझे अपनी ज़ात से भी ज़्यादा अजीज ना रखे उमर ने फौरन फ़ौर अल्लाह के रसूल मेरा हाल तो इस वक्त ये नहीं है आपने फरमाया फिर सोच ले उमर एक लम्हा आप, आप तवक्फ करते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हैं हाँ अल्लाह के रसूल अब मेरा यही हाल है अल्लाह लगाइए इतने सच्चे थे कि उन्होंने मुनाफ्त का पर्दा नहीं डाला कि हाँ अल्लाह के रसूल आप मुझे सब मेरी जान से भी ज़्यादा प्यार हैं उस वह वक्त तक हज़रत उमर रजी अल्लाह को ये नहीं पैगाम पहुँच सका होगा मगर जब आपने अपने महबूब अल्लात वसलाम के मुंह से ये सुन ये सुना कि किसी मुसलमान का ईमान मुकम्मल हो ही नहीं सकता जब तक कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा मोहब्बत ना करता अल्लाह ताला मुझे और आपको भी अपने हबीबल सलाम से वही मोहब्बत और ऐसी मोहब्बत करने की फरमाए वमा व मा बलाग व आखिर व हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन